A bird in the hand is worth two in the bush? जय हिंद दोस्तों, अभी आपने इस वीडियो में सुना अंग्रेजी का एक बड़ा ही बेहतरीन मुहावरा जो कि है अ बर्ड इन द हैंड इज वर्थ टू इन द बुशेस। क्या आपको इसका मतलब समझ में आया? नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं, अभी समझ में आ जाएगा। अ बर्ड इन द हैंड इज वर्थ टू इन द बुशेस का मतलब होता है जो आपके पास है वही अच्छा है। अगर आपको ये मुहावरा पसंद आया तो जहां कहीं भी मौका मिले इसका प्रयोग करें। हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जो कि है अव्वल बतौलेबाज। धन्यवाद।